वेलकम दोस्तों, आप देख रहे हैं एंड्रॉइड लेटेस्ट। आज मैंने आपके लिए एकदम नई अर्निंग एप्लीकेशन जिसका नाम है क्रेडिट रिपोर्ट। दोस्तों इसकी ऑनलाइन स्क्रिप्ट भी लेके आया हूँ। तो दोस्तों इसमें अकाउंट बनाना बहुत ईजी है, आप खुद भी बना सकते हैं। सिर्फ आपने अपना नाम, मोबाइल नंबर, रेफर कोड डालना है। दोस्तों उसके तो मेरा रेफर कोड डाल देना, जिससे मेरी भी थोड़ी बहुत अर्निंग हो जाएगी। दोस्तों यूट्यूब से तो मेरे को बिल्कुल भी अर्निंग होती नहीं है। दोस्तों मैं आपको रजिस्टर करके दिखाता हूँ, उसके बाद हम इसकी ऑनलाइन स्क्रिप्ट दिखाता हूँ मैं आपको कैसे यूज़ करनी है। दोस्तों आपने यहाँ पे अपना नाम, मोबाइल नंबर, रेफर कोड मेरा डाल देना है जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और पासवर्ड डाल देना है। तो उसके बाद दोस्तों आपने रजिस्टर कर लेना है। तो दोस्तों मैं इसे जल्दी से कर लेता हूँ, फिर आपको इसकी स्क्रिप्ट दिखाता हूँ कैसे यूज़ करनी है और कैसे इससे अनलिमिटेड अर्निंग करनी है। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने इसमें अकाउंट बना लिया है। तो दोस्तों आपने रेफर कोड में ये डालना है 9933140। दोस्तों काफ़ी ईजी सा है, आप आराम से डाल सकते हैं 9333140। आप इसको याद भी रख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है, आप इसको वहाँ से देख के डाल सकते हैं। तो दोस्तों फिर अपने सबसे चैलेंज पे चल जाना है। टोटल दोस्तों देख सकते हैं 5 टास्क है। तो दोस्तों आपने खुद नहीं करने हैं। मिनिमम रिडीम दिखाता हूँ दोस्तों और अपना बैलेंस दिखाता हूँ, उसका स्क्रिप्ट यूज़ करते हैं इसकी। तो दोस्तों देख सकते हैं आप यहाँ पे 0 रुपीज़ है, ये 0 है और ये भी 0 है। तो दोस्तों रिडीम मिनिमम 10 रुपये का है। तो 10 रुपये करने कैसे हैं, स्क्रिप्ट का लिंक दोस्तों आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन से लिंक ओपन करने में कोई भी प्रॉब्लम आए, तो दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक मेरी वीडियो होगी, सिर्फ 1 मिनट की वीडियो, उसका लिंक भी दिया हुआ है। तो दोस्तों उस वीडियो का लिंक भी दिया हुआ है, उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों आप सिर्फ 1 मिनट की वीडियो 1 मिनट देखते हैं, आपको पता चल जाएगा। अगर आपको कोई भी स्क्रिप्ट यूज़ करने में दिक्कत आए, कोई भी दिक्कत आए किसी भी तरीके की, आपने बस उस वीडियो को देखना है। सिर्फ 1 मिनट की वीडियो है, आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी 1 मिनट में सॉल्व हो जाएगी और आपको आगे से कभी आएगी भी नहीं। तो दोस्तों अगर आपको दिक्कत हो तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने अपना यहाँ पे EMEI नंबर डाल देना है। आपको पहले से ही पता होगा EMEI नंबर क्या होता है, नहीं होता तो मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है, वो आप देख सकते हैं। और आपको शॉर्टकट में बता देता हूँ कि आपने एक डिवाइस 9 ID नाम की ऐप डाउनलोड करनी है। उसके अंदर आपको अपने फ़ोन का EMEI नंबर मिल जाएगा। तो दोस्तों आपने ये डाल देना है, उसके बाद अपना पासवर्ड डाल देना है ऐप में जो आपने डाला था, और अपना मोबाइल नंबर डाल देना और लॉगिन कर लेना है। तो दोस्तों मैं इसे जल्दी से कर लेता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं लॉगिन हो गया है। यहाँ से फिर आपने टास्क सेलेक्ट कर लेने हैं, कौन सा टास्क आपने कंप्लीट करना है। मैं आपको एप्लीकेशन में दिखाया था, टोटल 5 टास्क थे, तो मैं फर्स्ट करके दिखाता हूँ। सेम उसी तरीके से आपने सेकंड करना है, थर्ड करना है, फोर्थ करना है, फिफ्थ करना है, और आपके अर्निंग हो जाएगी। और दोस्तों 10 रुपये होते ही आपने रिडीम कर लेना है। तो दोस्तों मेरा नेट काफ़ी ज़्यादा स्लो है, तो इसमें लॉगिन में भी बहुत ज़्यादा टाइम लग गया था। तो मैंने वीडियो पॉज कर दी थी, इसलिए रोक दी थी, इसलिए आपको टाइम का पता नहीं चला। बाकी मैं 4 मिनट तक मैंने वेट किया, तब जाके ये लोड हुआ। क्योंकि दोस्तों मेरा नेट देख सकते हैं एकदम ज़ीरो की स्पीड आ रही है, एकदम ज़ीरो की। दोस्तों देख सकते हैं कोई स्पीड बिल्कुल भी आ नहीं रही है। तो दोस्तों वेट कर लेते हैं थोड़ी देर, क्या पता ओपन हो जाए। तो दोस्तों आप यूज़ करेंगे आपके में 100% वर्क करेगा। मेरे में आप खुद देख सकते हैं, ना ही इसमें नेट की स्पीड आ रही है और ना ही मेरी बैटरी बची है ज़्यादा। तो दोस्तों वेट करते हैं थोड़ी देर, क्या पता हो जाए। तो दोस्तों मेरे को लगता नहीं है होएगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टाइम ले रहे हैं। तो दोस्तों आप अपने फ़ोन में इसे यूज़ करें, 100% इसकी स्क्रिप्ट वर्क करेगी, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और अगर आपको फिर भी कोई टेंशन है, कोई भी दिक्कत है, तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। और दोस्तों हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको लेटेस्ट ऐप के लिंक मिलेंगे। तो दोस्तों आपने आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।